नेक्स्ट कौन है भाई? क्या मसला अभी तुम्हारा? डॉक्टर साहब शादी करवा बैठा, बेगम कपड़े हत्थ ना धवांदी है। फिर धुप दे विच कपड़े सुकान जाना, धुप च मेरा रंग भी काला हो गया है, देखो सिर तो भी सारा गंजा हो गया। मैं बड़ा परेशान हाँ जी। तुम्हारी परेशानी तो वाकई बहुत ज्यादा है। चलो कोई बात नहीं, इसका हल भी शबाज कापड़ माल पे है। तुम्हें वहाँ पे वॉशिंग मशीन और ड्रायर भी मिल जाएगी। अब तुम्हें हाथ से कपड़े नहीं धोने पड़ेंगे और ना ही धूप में खुश करने पड़ेंगे। तो ये शबाज कापड़ माल पे जाओ, वहाँ से वॉशिंग मशीन ले आओ, ड्रायर भी ले लो और अपनी ज़िंदगी को आसान कर दो।